तुमने ये तो कभी ना कभी सुना ही होगा कि जब भी हमें हिचकी आती है तो हमें किसी की याद आ रही होती है, पर ऐसा कुछ भी नहीं होता। तो सुनो, बड़े बुजुर्ग कह के गए कि जब भी हमें हिचकी आती है तो हमें किसी की याद आ रही होती है। तुमने भी ये बात बचपन से अब तक सुनती आ रही होगी, पर ऐसा कुछ भी नहीं होता। देखो, मेडिकल साइंस के मुताबिक कई बार हमें सांस लेते समय हमारे फेफड़ों में हवा भर जाती है, जिससे हमारे सीने और पेट के बीच का हिस्सा, जिसे डायफ्राम कहते हैं, इसमें एक कंपन होने लग जाता है, जिसके कारण डायफ्राम सिकुड़ सा जाता है, जिससे सांस लेने का फ्लो टूट सा जाता है और हिचकी आ जाती है। और जब भी हम भूख से ज्यादा खाना ठूस लेते हैं तो पेट में गैस बननी शुरू हो जाती है, जिसके कारण भी हमें कभी कभी हिचकी आ जाती है। अब सुनो, अगर तुम्हारी भी हिचकी बंद नहीं होती तो थोड़ी देर के लिए अपनी सांस रोक के रखो, शायद इससे तुम्हारी हिचकी ठीक हो जाए। और अगर इससे भी तुम्हारी हिचकी ठीक नहीं हो रही तो अपनी जीभ को ऐसे थोड़ी देर के लिए बाहर रखो और इससे तुम्हारी हिचकी ठीक हो जाएगी।